ढक्कन लगा रहता है जिसे कहते हैं एपिग्लोटिस। क्या कहते हैं हम लोग? एपिग्लोटिस। वो ढक्कन लगाता है एपिग्लोटिस। जब हम लोग सांस लेते हैं तो ढक्कन खुल जाता है और जो सांस है मेरी ट्रेकिया में चली जाती है। और जब हम खाना खाते हैं और खाना खाने के साथ साथ सांस भी लेते हैं तो जो खाना है वो जाता है कहाँ? आहार नाल में। और जो सांस है कहाँ जाती है? ट्रेकिया में। और कभी कभी जब हम खा रहे होते हैं और मनपसंद खा रहे हैं और गाना सुन रहे हैं, टीवी देख रहे हैं, तो जो दिमाग है ना वो किसमें लगा है? टीवी देखने में। और जो ये आपके एपिग्लोटिस है इनका मालिक कौन है? दिमाग। ये अपने हमारे अनुसार नहीं चलती हैं। ये बंद हो जाए एपिग्लोटिस, अब हम खाना खा रहे हैं, अब सांस ना आए। अगर सांस नहीं आए मर नहीं जाओगे? मान लो हम लोग खाना खा रहे हैं, आधा घंटा तक खाना खा रहे हैं और कह दो एपिग्लोटिस अब सांस बैठो, बंद हो जाओ, अब हम खाना खाने दो। और जैसे कह दिए बंद हो जाओ तो क्या होगा? सांस आना बंद हो जाएगा, आदमी टैब हो जाएगा, खाना खाता रहेगा। तो इस एपिग्लोटिक्स है, जो एपिग्लोटिस है वो कहाँ से काम करता है? दिमाग से। दिमाग के अनुसार चलता है पूरा शरीर। अब जैसे कभी कभी ये होता है कि आग जला दो, उस पर हाथ रख दो, रखा रहेगा हाथ, हट जाएगा ना? कौन हटाएगा? दिमाग। तुम थोड़ी हटाओगे। अब मान लो तुमसे कह दें हम ये हाथ लगा रहने दो, अरे तुम तो लगा रहे हो हाथ, लेकिन कहाँ हाथ लगे? वो तो दिमाग कंट्रोल है सीधा। इसे कहते हैं अनैच्छिक क्रिया। क्या कहते हैं हम लोग? अनैच्छिक क्रिया। क्रियाएं दो प्रकार की होती है, अनैच्छिक क्रिया, एक ऐच्छिक क्रिया। ऐच्छिक क्रिया मतलब जो अपने अनुसार चलती है। मान लो हमें महेंद्र थप्पड़ मारना है तो अपने अनुसार चले, दाम मारो, है ना? तो ये सब क्या है? ऐच्छिक क्रिया, अपने अनुसार। और अनैच्छिक क्रिया जैसे भूख लगी तो भूख अपने आप लगत है, कहाँ हम लगाना नहीं ना? भूख है, प्यास है, सब कैसी क्रियाएं? अनैच्छिक क्रियाएं। तो अनैच्छिक क्रियाएं जो हैं उनका कंट्रोल कौन करता है? दिमाग, ब्रेन करता है, दिमाग करता है। तो ये इसी प्रकार ये ढक्कन लगा हुआ एपिग्लोटिस, इसका नियंत्रण कौन कर रहा है? दिमाग कर रहा है। अगर हमारा बस चले तो हम तो अपने अनुसार चलाएं, एपिग्लोटिस बंद हो जाओ, खाना जाने दो अंदर, खुल जाओ, हवा सांस ले रहे हैं, लेकिन नहीं होता है। लेकिन कभी कभी क्या करते हैं, जब हम लोग टीवी देख रहे होते हैं या फिर कुछ और काम नाम देख रहे हो, साथ में क्या कर रहे थे? खाना खा रहे हो, तो क्या होता है? दिमाग मेरा किस में लगा रहता है? टीवी देखने में, मनोरंजन में, डांस देखने में, क्रिकेट देखने में। और वो भूल जाता है आदेश देना किसे? एपिग्लोटिस को। तो क्या होता है? खाना कहाँ चला जाता है? कहाँ चला जाता है खाना? ब्रोंकियोलिस होते हुए कहाँ चला जाता है? फेफड़े में चला जाता है, लंग्स में चला जाता है, फुसफुस में चला जाता है। और जैसे ही फेफड़ा अंदर चला गया तो फेफड़ा कहता है अरे ये क्या आ गया है? और फिर डायफ्राम का करता धक्का मारता है, भाग साले धक्का मारता है ना उसको। तो क्या होता है? करते हैं हम लोग। कौन करता है धक्का? कौन करता है? डायफ्राम। एकदम जल्दी कर, अपने आप होने लगता है ना, भाग यहाँ से कौन आ गया यहाँ पर? तो जैसे धक्का मारता है हम लोग क्या आती है? हिचकी। और जब तक धक्का मारता रहता है जब तक कि ये खाना एपिग्लोटिस से होता हुआ बाहर न धके जाए। बाहर धकते कहाँ जाएगा? आहार नाल में। मतलब थोड़ी सी भी गंदी चीज उसे बर्दाश्त नहीं होती है। कभी कभी देखा होगा हम लोग खर्राटे मारते रहते हैं, है ना? कुछ लोग होते हैं ना घरों में, सो रहे हैं, चल रहा खर्राटा, तो वो क्यों होता है? वो क्या होता है? उसमें भी दिमाग का खेल है। जो दिमाग है ना वो सपने में खोया रहता है। दिमाग जो सपने में खोया रहता है, जो शारीरिक क्रियाओं पर उसका नियंत्रण भूल जाता है। तो जब शारीरिक क्रिया नियंत्रण भूल जाता है तो क्या होता है? जो ये तालू के पास जगह होती है वे थोड़ी सी बंद हो जाती है, हल्की हल्की बंद हो जाती हैं। तो जब हल्की हल्की बंद हो जाती है तो क्या निकल लगती है? खराटे निकलने लगते हैं। कभी भी देखो ना, 4-5 पन्ना पकड़ो, 20 से फूंक मारो, उनमें आवाज़ निकलती पी की, वैसे ही उन्हें खर की आवाज़ निकलती खर्राटे का। तो हिचकी किससे क्यों आती है? क्योंकि जो खाना है मेरा कहाँ चला जाता है? फेफड़ों में चला जाता है। और धक्का मारे कौन भगाता है? डायफ्राम। जल्दी धाय झाग जब तक कि वो भाग ना जाए। अब हम लोग ये आवाज़ नहीं कर रहे यहाँ से, सब इसका खेल। हम लोग हंसते हैं, हंसने पर आवाज़ दूसरी, रोने पर आवाज़ दूसरी। किसका काम है? किसका? ये क्या है? लेरिंग्स का काम है। लेरिंग्स का काम है हंसना, अलग आवाज़। हम क्या हम बदल देंगे? अब नहीं, हम हंसना चाह रहे हैं, अब आवाज़ दूसरी बदल जाए नहीं ना। चिल्लाते तो आवाज़ दूसरी निकलती है ना, हंसते तो अलग निकलती। जो आपका एपिग्लोटिस का काम क्या है? ये है कौन? खड़े हैं द्वारपाल, जाने नहीं देने वाले लहन का, आराम से लहन तलवार खड़े हैं कि खाना उधर जाएगा है और हवा इधर जाएगी। कौन खड़ा है? एपिग्लोटिस। डाकिया कौन है? हीमोग्लोबिन। और रक्षक कौन है? एपिग्लोटिस। एपिग्लोटिस कौन नियंत्रण करता है? अपना दिमाग नियंत्रण होता है। ठीक है। अच्छा, अब हम जैसे एक बार में सांस लेते हैं, एक बार में कितनी सांस ले सकते हैं हम लोग? 500 ml। एक बार में हम सांस ले सकते हैं कितना? 500 ml। और अगर ज्यादा खींचे तो 600 ml।
ये आपकी फेफड़ों की क्षमता है। हम लोग जब सांस लेते हैं नॉर्मल तो कितना सांस लेते हैं? 15 से 18। हम लोग सांस लेते हैं तो 15 से 18 बार। अगर मेहनत कर रहे हैं तो कितनी बार? 25 बार। और छोटा बच्चा? 25 बार। बच्चा भी 25 बार लेता है। वो अपना काम ही कर रहा होता है, क्योंकि उसे काम क्या है? बैठे खाओ पियो मौज काटो पड़े रहो, कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ये आपका 25 बार कौन जब मेहनत कर रहे होते हैं, और 15 से 18 बार। 15 भी हो सकता है, 16 भी, 17 भी, 18 भी हो सकता है। 15-18 बार कौन नॉर्मल सांस लेते हैं हम लोग। और बच्चा आपका 25। जो हम लोग सांस लेते हैं उसको मापा किससे जाता है? मापन किसके, श्वास का मापन किससे करते हैं हम लोग? स्पायरोमीटर। इसे कहते हैं स्पायरोमीटर। इसको कहते हैं श्वसन मापी। हिंदी में श्वसन मापी, अंग्रेजी में स्पायरोमीटर।